दोस्तों नमस्कार। दोस्तों बहुत सारे ऐसे हमारे फार्मर भाई हैं जो कहते हैं कि सर हमारे मुर्गे में जब शुरू से लास्ट तक ठीक ठाक चलता है, शुरू से यानी 25 से 30 दिन तक सही चलता है, इसके बाद में क्या होता है कि बर्ड में सर बीट की प्रॉब्लम होती है और बीट की प्रॉब्लम होने के बाद में मोटिलिटी शुरू हो जाती है। होता क्या है दोस्तों, उनके यहाँ पर कि उनके यहाँ खूनी बीट आना शुरू हो जाता है, दानेदार बीट आना शुरू हो जाता है, कभी कभी कॉक्सी यानी कि चॉकलेटी बीट आना शुरू हो जाता है। इस प्रकार की जब बीट होना शुरू हो जाता है दोस्तों ब्रायलर में, उस टाइम पे फार्मर के बर्ड में ना ये हो सकता है कि फीड की वजह से भी ये समस्या आ सकती है। साथ ही साथ में दोस्तों आपका फीड चेंज होता है, जैसे ही 5 नंबर दाना लगता है उसके बाद भी ये समस्या आ सकती है। लेकिन दोस्तों अगर ये समस्या आती है आपके फार्म में तो आपको क्या करना है दोस्तों कि आपको सेप्टिमा और रेमिप्रो, सेप्टिमा को सुबह खाली पेट में देना है दोस्तों 4 से 5 घंटे पानी में, शाम को 5 किलो बॉडी वेट पे 1 ग्राम, शाम को रेमिप्रो उसकी पूरक दवा है उसको देना है। इन दोनों दवाओं का इस्तेमाल करके आप अपने मुर्गे को बचा सकते हैं।